खांसी का स्पेशलिस्ट। अगर किसी को शदीद खांसी हो और गले में भी दर्द हो तो 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिक्स करके रात को सोते वक्त पी लें। पीने के बाद मरीज कुल्ली ना करें, वैसे ही सो जाएं। 3 रातें मुसलसल यही अमल करें, इंशाल्लाह खांसी और गले की खराबी दूर हो जाएगी।